أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد معزز سامعین کرام قرآن مجید کی چند آیتوں کی میں نے تلاوت کی اور یہ آیتیں سورہ اعراف سورہ نمبر 7 کی آیتیں ہیں آیت نمبر 175 176 دو آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے اور یہ چونکہ 7ویں پارے کا سورہ ہے اس لیے غالباً کل جو تراویح ہوئی جس مسجد میں 7ویں پارہ پڑھا گیا ہوگا اس سورت کی تلاوت ضرور ہوئی اور ان آیتوں کی تلاوت بھی ہوئی ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مثال کے طور پر ایک شخص کا ذکر کیا ہے آئیے اس مثال کو ہم قرآن مجید کی روح سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس شخص کی مثال دی ہے کہے ہمارا شمار ایسے لوگوں میں تو نہیں ہوتا ہے، اگر نہیں ہوتا ہے تو الحمدللہ اللہ کا شکر احسان ہے، اور اگر ہوتا ہے تو جلد سے جلد اس سے باہر نکلے۔ سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 175 اللہ کہتا ہے وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا، حالانکہ بہت سارے مفسرین نے اس آیت کو تفسیری آیت قرار دیا ہے، مطلب اس کے تعلق سے بہت ساری احادیث موجود ہے، لیکن حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ آیت عام ہے، تفسیر کے اعتبار سے، معنی مفہوم کے اعتبار سے عام ہے۔ ان آیات میں کسی بھی خاص شخص کا ذکر موجود نہیں ہے، عام ہے۔ اللہ کہتا ہے وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پڑھ کر سنائیے ان لوگوں پر ایک خبر، ایک بات، ایک مثال۔ نبأ کہتے ہیں خبر کو، اسی سے جو لفظ بنا اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں نبی، یعنی خبر دینے والا، یہی ایک نام ہے جو سب سے آخری پارے کا نام ہے، پارے عمہ کا ہے، جو پہلا سورہ ہے نا سورہ نبأ، یعنی قیامت کا ذکر اس میں موجود ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں کے آگے ایک شخص کا ذکر کیجئے، ایک خبر آپ سنائیے، الذی آتیناہ آیاتنا، کہ ہم نے اس کو ہماری آیتیں دی تھی، ہمارے کتاب کا علم دیا، دین کا علم دیا، یا دین کا ٹھیکیدار بنایا، دین کے تعلق سے سردار بنایا، ٹھیکیدار سے مراد دین کا علم دیا، دین کا سربراہ بنایا، قرآن کی آیتوں کا علم دیا، فنسلخ منہا، اتنا سب کچھ دین کا علم آ جانے کے بعد، قرآن کا علم آ جانے کے بعد، فنسلخ منہا، وہ ان آیتوں میں سے ایسے نکل گیا جیسے سانپ اپنی کچھلی کو چھوڑ کر نکل جاتا ہے، جیسے اس سے اس سانپ کو اس اپنی کچھلی سے کوئی واسطہ نہ ہو اور وہ ایک ویسٹ چیز ہو۔ عربی زبان میں انسلخ ینسلخ کے معنی سانپ کا کچھلی چھوڑنا ہے۔ اللہ نے جس شخص کو علم دیا تھا قرآن کا، آیتوں کا، دین کا، سب آ جانے کے بعد ان سے اس طریقے سے بے پرواہ رہا، اس طریقے سے اس نے ان کے بغیر اپنی زندگی گزار لی، یا جو کچھ نصیحتیں تھی سب لوگوں کے لیے تھی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ
यहूदियों की मिसाल देते हुए कुरान मजीद में कहता है कि ऐ यहूदियों बिलखसूस ऐ यहूदी के उलमा, तुम लोगों को तो नसीहत करते हो मगर खुद को भूल जाते हो। तो इसी तरीके से जिसको अल्लाह ने इल्म दिया था उसने उस इल्म को छोड़ दिया, अपनी जिंदगी में उसको लागू नहीं किया, जो कुछ रखा सब दूसरों के लिए रख दिया। फंसलख मिनहा, वो उससे निकल गया। काबिल गौर नुक्ता यह, मकसद किसी पर तनकीद करना नहीं है, मकसद आयतों को समझाना है खोल कर वाज़ह तरीके से। अल्लाह ने जिसको कुरान का इल्म दिया, आयतों का इल्म दिया, किताबुल्लाह का इल्म दिया, वो उसको जानता ही नहीं हकीकत में, उसकी गहराई को जानता ही नहीं, उसकी जिंदगी में वो आयतें उतरी ही नहीं, इम्प्लीमेंटेशन ही नहीं हुआ है, उनका निफाज उसकी जिंदगी में नहीं हुआ है। जानता तो है, उसके पास वो खजाना तो है, मगर उस खजाने से कभी मुस्तफीज नहीं हुआ है। क्या होगा? फअतबअहु शैतान, अल्लाह कहता है जब ऐसा मामला हो जाता है। अब तक हम देख रहे हैं कि लगातार ऐसी आयतें आपके आगे रख रहा हूं जहां पर कुरान के फजाइल हैं, कुरान पढ़ने समझने के फायदे हैं, फिर कल मैंने एक वईद के तौर पर डरावा कि कुरान नहीं पढ़ने का नुकसान क्या है वो मैंने बतलाया, और आज जो आयतें आपके आगे लेके आया हूं वो है कुरान पढ़ने के बाद उसको अपनी जिंदगी में न लाना बल्कि सिर्फ दूसरों के लिए उसको रख देना या उसको दुनियावी गर्ज के लिए जमा कर लेना, इसकी क्या वईद है, इसका क्या नुकसान है? थोड़ी सी शोहरत, थोड़ी सी तारीफ दीन को हासिल करके लोगों से जमा करना चाहते हैं, इसका क्या नुकसान है? तो अल्लाह कहता है फातबअहु शैतान, चूंकि उसने दीन को अपने लिए एक टूल, एक हथियार इज्जत कमाने का बना लिया, दुनिया कमाने का एक जरिया बना लिया, फातबअहु शैतान, शैतान उसके पीछे लग गया। फातबअहु शैतान, शैतान कि वो इत्तेबा करने लग गया, शैतान उसके पीछे लग गया। फकान मिनल गावीन, और वो गुमराह लोगों में से हो गया। इसका मतलब ये है आयत 175 से, ऐसा भी मुमकिन है कि कुरान का, अहादीस का, दीन का इल्म हासिल करने के बाद भी एक शख्स गुमराह हो सकता है। ये भी अहले सुन्नत वल जमा का अकीदा है कि हिदायत खालिसतन अल्लाह के हाथ में है, वो जिसको चाहे उसको हिदायत दे, जिसको चाहे उसको गुमराह करे। ये अलग बात है कि इल्म जरिया हिदायत को हासिल करने का, लेकिन सिर्फ इल्म से हिदायत नहीं मिलती है, सिर्फ इल्म से हिदायत खालिसतन अल्लाह के हाथ में है, जैसा कि अल्लाह तआला ने कुरान मजीद में दूसरे मुकाम पर फरमाया कि ऐ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जिसको चाहे उसको हिदायत नहीं दे सकते, वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, इन्नका ला तहदी मन अहबबत वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। ऐ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जिसको चाहे उसको हिदायत नहीं दे सकते, नबी भी चाहकर किसी को हिदायत नहीं दे सकते थे, वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, बल्कि अल्लाह जिसको चाहता है उसको सही रास्ते की रहनुमाई कर देता है, हिदायत देता है। तो हिदायत खालिसतन अल्लाह के हाथ में। यही बात है कि नबी सल्लम जब नमाज में बैठते कायदे में बिलखसूस तो ये दुआ करते थे, या मुकल्लिबुल कुलूब, देखिए नबी का डर, नबी का तकवा अल्लाह के जात के ताल्लुक से कैसा है, या मुकल्लिबुल कुलूब, ऐ दिलों को फेरने वाले, या मुकल्लिबुल कुलूब, सब्बित कल्बी अला दीनिक, मेरे दिल को तेरे दीन पर कायम रख, गुमराह होने मत दे, नबी दुआ करते थे। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा गया आप सल्लम सबसे ज्यादा दुआ कौन सी करते हैं, वैसे तो कोई खास नहीं है मगर एक दुआ मैंने आप सल्लम को बार बार करते हुए देखा है, यहां तक कि आप सल्लम कायदे में जब बैठते थे ये दुआ पढ़ते थे, बल्कि आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इस दुआ का जिक्र किया बुखारी मुस्लिम वगैरह के हदीस,
मालूम हुआ हिदायत खालिस अल्लाह के हाथ में है। रो रो कर गिड़ गिड़ा कर अल्लाह से हिदायत मांगना चाहिए। इल्म आ जाने के बाद एक इंसान गुमराह हो सकता है। आइए आगे देखते हैं। अल्लाह कहता है चूंकि उसके पास इल्म आ गया मगर उस इल्म को उसने दुनिया कमाने का जरिया, इज्जत कमाने का जरिया बना लिया, तो शैतान उसके पीछे लग गया। फकाना मिल गावीन, और वो गुमराह में से हो गया। वलौ शिना लरफअनाहु बिहा, ये असल टुकड़ा जिसके तरफ मैं आपका ख्याल और ध्यान मुबज़ूल कराना चाहता हूँ। अल्लाह कहता है वो जो इल्म उसके पास था कुरान का, आयतों का, किताबुल्लाह का, दीन का, शरीयत का, अगर हम चाहते तो उस इल्म के जरिए से, उन आयतों के जरिए से, लरफअनाहु बिहा, उसको बुलंदी बख्शते, उसको इज्जत और वकार बख्शते। इस आयत के टुकड़े से मालूम हुआ कि खालिसतन इज्जत और जिल्लत भी अल्लाह के हाथ में है। कोई इंसान चाहकर इज्जत नहीं कमा सकता है, और पूरी दुनिया मिलकर भी चाहकर किसी को जलील नहीं कर सकती है। इज्जत और जिल्लत ये भी दोनों अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह कहता है इसी दीन से हम चाहते तो उसको इज्जत बख्शते, बुलंद मर्तबा देते, बुलंदी देते, मगर उसने खुद से इसके जरिए से दुनिया की इज्जत हासिल करने की कोशिश की, तो शैतान उसके पीछे लग गया और वो गुमराह में से हो गया। वलौ शिना लरफअनाहु बिहा, इतना बेहतरीन इल्म उसके पास था कुरान और अहदीस का, दीन का, शरीयत का, किताबुल्लाह का इल्म उसके पास था, अगर हम चाहते तो इससे उसको बुलंदी बख्शते, इज्जत देते। वलाकिन्नहु अखलद इलल अर्द, मगर वो जमीन से जा चिपका। वलाकिन्नहु अखलद इलल अर्द, मतलब मटेरियलिस्टिक हो गया, माद्यत परस्ती वाला हो गया, दुनिया चाहने वाला हो गया। अगर इसके एक एक लफ्ज पर अगर मैं बयान करूं ना तो ये मुख्तसर वक्त बहुत मुख्तसर हो जाता है, और इन आयतों के जिम्मन में दूसरी आयतें लाकर अगर समझाओ ना और लंबी बात हो जाती है, और अहादीस भी लाता जाओ तो और लंबी बात हो जाती है। फिर भी कोशिश कर रहा हूं कि जितना मुख्तसर इसका एक निचोड़ आपके आगे रख सकूं। वलाकिन्नहु अखलद इलल अर्ज, अल्लाह कहता है जो इल्म हमने उसको दिया तो उस इल्म से उसने दुनिया हासिल करने की कोशिश की, जमीन से जा चिपका। वत्तब हवा, कैसे? अपनी नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी करके, जो उसके दिल में आता, जो उसकी ख्वाहिश होती, उसको पूरा करने के चक्कर में उसने किताबुल्लाह के इल्म को भी पसे पुष्ट डाल दिया। अब देखिए आगे का टुकड़ा दहला देने वाला, ऐसा हम आमतौर पर किसी के मुंह पे बोलना हो तो हम 10 बार सोचते, मगर ये अल्लाह की किताब है जो हक बात को बयान करते हुए जरा भी हिचकिचाती नहीं है। हम ये जुमला अगर किसी को बोलना चाहे ना, हमारी हिम्मत नहीं होती है बोलने की। तो कुरान कैसा कहता है देखिए, फमसलुहु कमसलिल कल्ब, कल्ब काफ लाम बे, जिसने किताबुल्लाह के इल्म को दुनिया कमाने के लिए इस्तेमाल कर लिया, दुनिया की इज्जत हासिल करने के लिए इस्तेमाल कर लिया। फमसलहु कमसलिल कल्ब, उसकी मिसाल कुत्ते के जैसी है। हम आपस में दूसरे को बोल सकते हैं सर वो डेरिंग लगती है, लिहाज ख्याल बहुत ज्यादा रखते हैं। कुरान कैसे बयान कर रहा है, बयान कर रहा है, ये अरबी का लफ्ज है, अरबी की आयतों के का लफ्जी तर्जुमा क्या रख रहा हूं। अल्लाह कहता है ऐसे शख्स की मिसाल कुत्ते के जैसी है, इन तहमिल अलैहि यलहस औ तत्रुकहु यलहस। क्यों कुत्ते का क्या खास बात है, मुमासिलत क्या है, दोनों में तमसील क्या पेश की जा रही है? अल्लाह कहता है कुत्ते को अगर डांटा जाए, मारा जाए, जुबान बाहर निकाल के हांफना शुरू करता है, डांटा जाए, मारा जाए, झिड़की दी जाए तो जुबान बाहर निकाल के हांफना शुरू करता है, और अगर उसको छोड़ दिया जाए, जा भाई तो अपनी जिंदगी जी ले, तब भी बैठे बैठे जब सुस्ताता है तब भी जुबान बाहर निकाल के हांफता है।
अगर ये बात नहीं समझ में आई तो एक और मिसाल से आप समझिए। कुत्ता है, उसको अगर आधी एक रोटी डाल दो आप, खुशी के मारे खाते खाते जुबान बाहर निकाल के हाँपता है ऐसा, जैसे कि उसको कुछ मिला ही नहीं, और अगर उसको न दिया जाए तब भी जुबान लटका के हाँपता है। यानी दोनों तरीके से नाशुक्रापन, कि दिया ही नहीं, मिला ही नहीं कुछ। तो जो किताबुल्लाह का इल्म, शरीयत का इल्म हासिल करने के बाद दुनिया कमाने को लग जाता है, दुनिया की थोड़ी सी जेब जीनत और इज्जत हासिल करने के लिए लग जाता है, वो भी ना शुक्र बंदों में आ जाता है कि उसको चाहे कुछ दो तब भी जुबान लटका कर हाँपता रहेगा, कुछ ना मिले तब भी जुबान लटका कर हाँपता रहेगा, ना शुक्री दिखाएगा। ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا, अल्लाह कहता है ये मिसाल है उन लोगों की जिन्होंने हमारी आयतों को झुठलाया, हमारी आयतों को झुठलाया। यानी अल्लाह का इल्म आया उनके पास, वही उनके पास नबी के जरिए से पहुंची, मगर उन आयतों से खुद की इस्लाह नहीं की। कुरान किस लिए है? कुरान है खुद को ढूंढने के लिए, दूसरों को तलाश करने के लिए नहीं है। अल्लाह माफ करे, आज कुछ जगह पर ऐसे दर्स होते हैं जहां सिर्फ दूसरों को नसीहत की जाती है, ये मुनासिब नहीं है। कुरान आया है खुद की इस्लाह करने के लिए। अगर हर इंसान कुरान का मुताल्या करे और खुद की इस्लाह करने लग जाए, यकीन है पूरी दुनिया सुधर जाएगी। जब खुद की इस्लाह होती है तो यकीन हो दूसरों को भी फायदा पहुंचाने वाला बन जाता है। एक मिसाल जो कुरान अहादीस ही से जो हमें मिलती है कि नबी सल्लम ने कहा कि उस जमीन के मानिक बनो जिस पर बारिश अगर बरसे तो उस पानी को वो जज्ब कर लेता है, यानी पहले सबसे पहले खुद फायदा उठाता है, फिर उस जमीन में से पेड़ पौधे और फायदामंद चीजें उगती हैं कि मवेशी पालतू जानवर भी खा लेते हैं, इंसान भी खेती कर लेता है। जब तक खुद फायदा न उठाए दूसरों को फायदा कहां से देगा? हम वो मटका, वो घड़ा बने हुए हैं जिसका नीचे से सुराख है, वो घड़ा कितना भी बार वो दूसरों को पहुंचाएंगे वो घड़ा हमेशा खाली रहेगा। ऐसा घड़ा नहीं बनना है, ऐसा मटका नहीं बनना है। तो अल्लाह कहता है ये मिसाल उन लोगों की है जो अल्लाह की आयतों का इनकार करते हैं, झुठलाते हैं, उन आयतों को खुद की इस्लाह के लिए इस्तेमाल नहीं करते हैं। فقصص القصص لعلهم يتفكرون, अल्लाह कहता है ऐ मुहम्मद सल्लम आप इस किस्से को, इस वाक्य को लोगों के आगे बयान करते जाओ, لعلهم يتفكرون ताकि लोग गौर फिक्र करें। यानी गौर फिक्र करना ये खुद एक बहुत बड़ी शान की बात है। अल्लाह के खास बंदों में सिफत पाई जाती कि वो गौर फिक्र करते हैं, सोचते हैं, ऑब्जर्व करते हैं कायनात में, आसमान और जमीन में, खुद की जात में और अल्लाह की इन दीवी मिसालों में, आयतों में गौर फिक्र करते हैं। गौर फिक्र करना ये अल्लाह के खास बंदों की सिफत है। अल्लाह से दुआ करता हूं अल्लाह ताला ये सिफत हम में भी लाए, कुरान के जरिए से अल्लाह ताला हमारी सही रहनुमाई फरमाए और हमारे अंदर की गुमराही को दूर करे। वाखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।